हेलो मिस्टर इमरान, आपके लिए शायरी है। मैंने ये शायरी बड़ा ही प्यार से बनाई हूँ। चलिए बिना समय को गवाए हुए शायरी को स्टार्ट करते हैं। इमरान जी, इमरान जी, तेरे इश्क में इस तरह मैं कि तेरे इश्क में इस तरह मैं नीलाम हो जाऊँगा, कि तेरे इश्क में इस तरह मैं नीलाम हो जाऊँगा। आखिरी हो मेरी बोली, कि आखिरी हो मेरी बोली, और मैं तेरे नाम हो जाऊँगा, और मैं तेरे नाम हो जाऊँगा।